स्पेस में एक ऐसी आवाज़ रिकॉर्ड हुई थी जिससे सुन के साइंटिस्ट भी डर गए थे। 2019 में नासा ने एक ब्लैक होल के पास एक स्ट्रेंज साउंड रिकॉर्ड की थी। ये साउंड इतनी पावरफुल थी कि अगर कोई इंसान उसके पास होता तो वो तुरंत मर जाता। इस साउंड की फ्रीक्वेंसी इतनी लो थी कि ह्यूमन ईयर से नॉर्मली सुन भी नहीं सकते, लेकिन जब इसे कन्वर्ट किया गया तो ये किसी हॉरर मूवी जैसी लग रही थी। साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग ये साउंड ब्लैक होल के अंदर गिरती हुई गैस की थी और ये यूनिवर्स की सबसे लाउड साउंड मानी जाती है। सोचिए, अगर स्पेस साइलेंट है तो फिर ये आवाज़